ये लड़का अपनी बीबी को ऑफिस जाते वक्त गले मिलने के बहाने चुपके से नींबू के अंदर जीपीएस लगाकर कहता है, ठीक है बेबी तुम आराम से जाना। लड़की कहती है, ठीक है मैं चलती हूँ। लेकिन तभी ये कहता है, ये लो नींबू और हरी मिर्च, इसे हमारी गाड़ी के शीशे पर टांग देना, ये हमारी गाड़ी की रक्षा करेगी और बुरी नजरों से भी बचाएगी। तब लड़की इसे गाड़ी के अंदर लटका कर यहाँ से चली जाती है। तब लड़का कहता है, जा बेटी जा, आज तो पता चल ही जाएगा कि तू रोज रोज ऑफिस जाती है या फिर अपने आशिक संग रोमांस करती हो। तभी आगे इसका आशिक आकर गाड़ी में बैठता है कि तभी इसका नजर उस नींबू पर जाता है। तो पूछने पर लड़की कहती है, ये नींबू मिर्च मेरे पति ने बांधा है और बोला है इससे किसी की बूढ़ी नजर नहीं लगती। लड़का कहता है, अरे कैसे झेलती हो उस कलुए को, वैसे छोड़ो इसको, शाम को इसे मैं सलाद के साथ खा लूंगा। बोल नींबू नोच कर जेब में रख लेता है और यहाँ से चला जाता है और रूम पर आकर कहता है, ऐसा करता हूँ तेरे कौवे पति का नींबू बाद में खाऊंगा, पहले तेरे साथ रंगरलियां तो मना लूं, लेकिन अब आगे दोनों के साथ बहुत बुरा होने वाला। खुद की कसम खा के कहती हूँ, आज जो भक्त फॉलो करके मुझे अपने 10 दोस्तों के पास शेयर करेगा उसको घर में कभी पैसों की कमी नहीं होगी। विश्वास नहीं होता तो करके देखो। भी इसके पति दोनों को रंगे हाथ पकड़ लेता